हो रहा है? ज़्यादातर क्रोनिक लो बैक पेन के केस में हम लोगों को इनोमिनेट टेस्ट जरूर करना चाहिए। जैसे आप इस एक्सरे में देख रहे हैं कि राइट साइड का ये जो हिप बोन होता है थोड़ा सा स्लाइड ऊपर है, और एक यंग लेडी है तो बहुत कई साल से कमर दर्द है, और यहाँ पे देखिए कर्वेचर स्ट्रेटनिंग आप लंबर स्पाइन हो गया है। तो ये हमारे असेसमेंट पॉइंट होते हैं कि पेशेंट की एग्जैक्ट प्रॉब्लम कहाँ पर है। तो कमर दर्द संबंधित अगर आता है तो हमें इनोमिनेट जरूर, अगर हमें हिप बोन को जरूर चेक करना चाहिए कि उनकी क्या स्थिति है।